और अवैस पेंडू मुंडा ने यहाँ पे फिटर स्टार्ट कर दिया है। ओ नो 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 नो, ओ नो, रेस दे। मेरा पुत्र वाशल है लाली। ये त्रिंगल है, इसको अवैस पेंडू मुंडा ने 3 जगह से तोड़ दिया और चौथी जगह से तोड़ने वाली है। ये देखें, ये इस बंदे की जवानी चेक करें। ओ माय गॉड, पीटर को चक दिया। ये देखें, ये देखें, बस आई लो जैकिंग लग गया। बैठ जड़ाओ जी, बैठ गट्टी को लूण आ गया। ओ साडे उस्ताद दा फोन आ गया और लक ते हथ रख लेगा बस। आई लो, चलो जी, चलो चलो जी उस्ताद जी, लाओ बिस्मिल्लाह करो जी। उस्ताद जी ला ली? ना ना, मैं नहीं लाता जी। गेड़ा लाओ बच्चों, जल्दी करो। बस कर पर रुको एक सेकंड यार भाई। ओ खून दिया नाला में, यहाँ से खून का पानी के निकलेगा यहाँ से। अभी आप लोग देखेंगे यहाँ से खून निकलेगा। और अवैस पेंडू मुंडा ने यहाँ पे फिटर स्टार्ट कर दिया है। ओ नो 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 नो, ओ नो, रेस दे पीटर। यहाँ में पानी चल पाया है। भाई पानी थल्ले बोला आपने देखा बरफ रंगा साजी अनु होट पटो पटो अब अंदर गई आजा
अंदर फलानी मारी देर ना मैं वो मकान है चक्की कोई गई नहीं चक्की चोरी मकान कोई नहीं उन्हें गई नहीं चक्की मकान मकान